ख्वाब में तोता देखना। ख्वाब में तोता एक मनहूस और झूठे शख्स की शक्ल में आता है। बाज़ मुबर्रिरीन ने लिखा है कि फलसरे आदमी की शक्ल में आता है, इसके बच्चे भी फलसरी की शक्ल में आते हैं। बाज़ अहले इल्म ने लिखा है कि तोता लड़की या बच्ची की शक्ल में रूनुमा होता है और कभी तोते की ताबीर यतीम लड़के या यतीम लड़की से की जाती है।